नमस्ते दोस्तों। देखो भाई, ये है माइडल हैंडमेड मेड चॉपर। बंगाल साइड में इसे कूबा बोला जाता है। ये बना है ट्रक स्प्रिंग पत्ती से। हेवी कार्बन स्टील, सुपर शार्प और लॉन्ग लास्टिंग। चिकन हो, मटन हो या कोई भी हार्ड मीट, एक ही कट में क्लीन फिनिश मिलता है। स्ट्रॉन्ग वुडन बेस के साथ मिलता है रेडी टू यूज। बिल्कुल देसी हैंडमेड पावर। जो लोग एक बार ट्राई करते हैं वो फिर दूसरा चॉपर लेना भूल जाते हैं। वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करो। आज ही ऑर्डर करो माइडल हैंडमेड कूबा चॉपर। लिमिटेड स्टॉक है भाई, देर मत करो।